हेलो बच्चों, तो आज की वीडियो में हम बताएंगे आपको डिफरेंस बिटवीन शॉर्ट एंड लॉन्ग वोवेल साउंड। तो व्हेन अ वोवेल मेक्स द साउंड ऑफ अ पर्टिकुलर लेटर देन इट इज़ शॉर्ट साउंड। शॉर्ट मतलब लघु ध्वनि जो होती है ना, छोटी ध्वनि जो कहते हैं हम। लघु ध्वनि कब प्रतीत होती है, कब पता चलती है कि ये जो वोवेल है ये शॉर्ट वोवेल है, जब वो वाला वोवेल जो होता है वो विशेष लेटर्स को बताता है, विशेष। जैसे कि ये शॉर्ट है, इसमें जैसे मैट, अब ये केवल मैट को ही बता रहा है। मैट, पैट, पेट, फिल, होप, अस। तो इस वर्ड के अंदर इन जो वर्ड हैं AEIOU, हमारे 26 लेटर होते हैं, उसमें से 5 वोवेल होते हैं। 5 वोवेल के आधार पर हमने ए के आधार पर मैट बनाया, ई के आधार पर पैट बनाया, आई के आधार पर फिल बनाया है, ओ के आधार पर होप बनाया है और यू के आधार पर अस बनाया है। तो ये जो है हमारे वर्ड्स केवल पर्टिकुलर लेटर साउंड कर रहे हैं। जैसे ए है तो ए, मैट, पैट, फिल, जो भी हमारी AEIOU है केवल उसी की ध्वनि हमें साउंड मतलब फील हो रही है, महसूस हो रही है। होप, आस, मीन। अब जब हम लॉन्ग लेटर के बारे में पढ़ेंगे तो देखते हैं होता क्या। अब जो हमारा शॉर्ट वोवेल था ना, वो केवल पर्टिकुलर लेटर बता रहा था कि जैसे AEIOU। ऑन अदर हैंड ये क्या बता रहा है, लेटर्स नेम बता रहा है। लेटर्स नेम कैसे, जैसे शॉर्ट में क्या था हमारा A इन फैट, तो फैट पता चल रहा है कि A है यहाँ, फैट। E इन बैड तो बैड, लेकिन ये हमारा लॉन्ग में प्रोनाउंस कैसे कर रहा है, फेथ, फेथ। फा भी आ रहा है, ए भी आ रहा है और टी की भी साउंड आ रही है और ई की भी आ रही है, फेट, फेथ। अब दूसरा है हमारा वीट, वीट माने गेहूँ, फेथ माने भाग्य, फेट, वीट। अब देखिए वा भी आ रहा है, ईट, वीट। अब इसको छुपा देंगे हम, ईट, ईट की भी आ रही है और अब यहाँ पे ईट भी आ रही है साउंड। अब हमने ईट को छुपा लिया तो वी की भी साउंड पता चली, ई की भी, ईट की भी पता चल रही है, वीट WH की भी पता चल रही है। अगर और हम फेथ, अगर हमने TE को छुपा लिया तो FA की भी पता चल रही है और हमने FA को भी छुपा लिया तो TE की पता चली है। अब जैसे हमारा A इन केक का एक, तो यहाँ पर लॉन्ग वोवेल है, जैसे कब। अगला हमारा A इन केक, तो A इन केक में का एक, तो ये लॉन्ग हो गया। A इन केक, तो A यहाँ पर का एक, एक। अगर हम ये से छुपाएं तो केक, क आ रहा है और के ई को छुपाएं केक, तो पूरा ये साउंड कर रहा है, लेटर नेम साउंड कर रहा है, तो यहाँ हो गया हमारा लॉन्ग। अब कब, कब, कब शॉर्ट साउंड है। अब कब ये लॉन्ग है। अब देखते हैं शॉर्ट और लॉन्ग में क्या क्या अंतर है। जैसे मैट, पैट, फिल, होप, अस। यहाँ अगर हम दूसरी तरफ देखें लॉन्ग में क्या है हमारा, एट, एट देखिए, मैट, पैट, फाइल लॉन्ग, होप लॉन्ग, यूज़, तो ये सारे हमारे लॉन्ग में हैं, ये शॉर्ट में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।